दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube वीडियो में। अगर आप जो है फेसबुक पर रील या वीडियो देख रहे हैं और अगर उसमें आवाज़ नहीं आ रही, नो साउंड इशू आ रहा है, जैसे कि इस तरीके से आपके सामने अगर एरर शो करता है, दिस रील हैज़ नो ऑडियो, ऑडियो में बिकम अनअवेलेबल बिकॉज ऑफ म्यूज़िक राइट्स चेंजेस और अदर इश्यूज़। इस तरीके से अगर आपके सामने एरर शो कर रहा है तो इसके पीछे क्या रीज़न है और आप कैसे इसको सोल्व कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए जो आपके सामने यह इशू आ रहा है, इसके पीछे सबसे पहला रीज़न यह हो सकता है म्यूज़िक कॉपीराइट का। ठीक है, तो इसमें होता क्या है कि अगर रील में जो म्यूज़िक या साउंड यूज़ किया हुआ है उसका लाइसेंस अगर एक्सपायर हो गया हो या फिर फेसबुक ने उस साउंड के राइट्स रिमूव कर दिए हैं, तो इसलिए ऑडियो जो है आपकी ऑटो म्यूट हो जाती है उस रील या वीडियो की और उसमें आवाज़ नहीं आती है। नंबर सेकंड जो है कंट्री रिस्ट्रिक्शन हो सकता है, जिसमें कि कुछ सॉन्ग्स सिर्फ कुछ कंट्रीज़ में ही अलाउड होते हैं। अगर आपके जो है कंट्री में वो साउंड अलाउ नहीं होगा तो रील जो है म्यूट हो जाती है ऑटोमेटिक और जो है उसमें आवाज़ नहीं आती है। दोस्तों तीसरा रीज़न रहता है ओरिजिनल ऑडियो डिलीट हो जाना। जिस रील से ऑडियो लिया गया था वो रील अगर डिलीट हो गई या उसका ऑडियो रिमूव हो गया तो आपकी रील का साउंड भी गायब हो जाएगा, या आप जिसकी भी वीडियो या रील देख रहे होंगे उसका भी जो आवाज़ है, जो साउंड है, वह गायब हो जाएगा और मतलब सुनाई नहीं देगा। ठीक है, म्यूट हो जाएगा। उसके बाद जो है अब यहाँ पर जो आपके सामने प्रॉब्लम आ रही है, इसके पीछे कुछ और रीज़न हो सकते हैं, जैसे कि सिस्टम में अगर कोई ग्लिच होगा। ठीक है, कभी कभी जो है पुराने रील्स में कुछ इश्यूज आ जाते हैं, ऐप अपडेट इशू होगा, तो यह सब भी। तो आप कैसे सोल्व कर सकते हैं? देखिए अगर कोई ग्लिच होगा, कोई बग होगा, तो वह फिक्स आप कर सकते हैं, जैसे कि प्ले स्टोर ओपन करके अगर आप फेसबुक सर्च करेंगे, अगर अपडेट आ रहा होगा तो आपको फेसबुक को अपडेट कर लेना है। उसके बाद जो है आपको फेसबुक पे लॉन्ग प्रेस करके आई वाले इस पर क्लिक करना है बटन पे। उसके बाद आपको देखिए यहाँ पर देखने मिलेगा स्टोरेज एंड कैच, क्लिक करके क्लियर कैच करेंगे। ठीक है, और जो है आप फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर अगर ये बग होगा या कोई ग्लिच होगा तो प्रॉब्लम जो है कुछ टाइम बाद सोल्व हो जाएगी।